तो दोस्तों ये जैसे कि देख सकते हो, ये है होंडा ड्रीम होगा 110। तो फ्रेंड्स इसका इंजन का काम करने वाला है, ठीक है। और गाड़ी चला कितना है वो एक बार देख लेते हैं। जैसे कि 40,000 के आसपास चलने वाला है, ठीक है। शायद उससे भी ज़्यादा चल गया होगा, मीटर केबल ख़राब था शायद। तो चलिए इंजन का साउंड एक बार सुन लेते हैं। और इंजन का जो साउंड है वो शायद सुन ही पा रहे होंगे। तो कुछ खास ख़राब आवाज़ नहीं आ रहा, तो मतलब सही है, ठीक ठाक है। थोड़ा सा ख़राब है मतलब। और इसका जो काम होने वाला है हॉट स्मोक के ऊपर काम होने वाला है, ठीक है। इसका क्या हो रहा है फ्रेंड्स, हॉट स्मोक आ रहा है और जो इंजन ऑयल है वो ख़त्म हो जा रहा है बहुत ही जल्दी। चलिए तो क्या करते हैं, इंजन खोलना देख लेते। और पिकअप वगैरह जो है थोड़ा सा काम है, उसको भी हमको करना है। मतलब इसका जो काम है क्लच प्लेट का भी काम होगा। चलिए खोलते हैं और देखते हैं इसका काम किस तरीके से किया जाता है। तो गाइस जैसे कि देख सकते हो, हमने खरादी के पास काम करवा के लेकर आ गए और हम क्या कर रहे हैं, इंजन को असेंबल कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स जो भाल्व डाला हमने, जो उषा का भाल्व डाला है, और जो उसका भाल्व ऑयल सील होता है वो होता है ग्लैमर का, ठीक है, हीरो होंडा का। तो चलिए अब जो यहाँ पर जो रोलर था, जो गोल वाला जो रोलर था फ्रेंड्स, वो भी लगेगा हीरो होंडा का, वो भी हमने लगा दिया आराम से। पहले हेड लगाने से पहले उसको लगा दिया हमने, ठीक है। और वो भी बिल्कुल ख़राब हो चुका था। तो और देख सकते हो ये भी है, जो कि ये सब सही है। और इसी को हम लगाएंगे। और देख सकते हो जो हीरो होंडा स्प्लेंडर जैसे होता है, ये होता है ऑयल पम्प। तो इसको ये जो रबर है, इस रबर को हम चेंज करेंगे। और चलिए टाइमिंग का हम देख लेते हैं एक बार। तो फ्रेंड्स ये है जो स्प्रॉकेट हमारा कुछ इस तरीके से आएगा। ये जो काट बना हुआ और यहाँ पर काट है, बिल्कुल सीधा सीधा आएगा कुछ इस तरीके से। और ये जो जैसे कि देख सकते हो फ्रेंड्स, जो लेवल दे रखा है कुछ इस तरीके से सीधा होगा। चलिए टाइमिंग कर लेते हैं, उसके बाद में दिखाता हूँ। और जैसे कि पिस्टन हमारा टॉप में है फ्रेंड्स, ठीक है। तो चलिए टाइमिंग करके दिखाता हूँ किस तरीके से होना चाहिए। तो गाइस हमने क्या किया, जो टाइमिंग है स्प्रॉकेट टाइमिंग कर दिया हमने स्प्रॉकेट को, जैसे कि देख सकते हो। तो ये है टाइमिंग, देख सकते हो फ्रेंड्स। ये जो है बिल्कुल बराबर होना चाहिए और बिल्कुल टॉप में है। और यहाँ पे देख सकते हो जैसे कि पिस्टन हमने पहले टॉप में रखा था, ये टाइमिंग। ये जैसे कि हल्का सा जो बड़ा हुआ है ये सीधा है बिल्कुल, ठीक है। जब मैंने लगाएंगे ये सीधा आएगा। और फ्रेंड्स जैसे कि देख सकते हो, एक बार देख लीजिए। तो ठीक है, तो चलिए ये नट कस देते हैं और रोका जो है उसको एक बार एडजस्ट कर लेंगे। जैसे कि पहले से जैसे एडजस्ट था उसी तरीके से। ये थोड़ा सा टाइट है, हमको थोड़ा सा लूज़ करना है। और ये जो है हमको थोड़ा सा टाइट करना है। तो चलिए कर लेते हैं और यहाँ पर पंप वगैरह आ जाएगा। तो गाइस ये देख सकते हो जैसे कि जो ऑयल पंप का जो बांसुरी होता है, मतलब टाइमिंग चेन का, वो हमने लगा दिया। और जो रबर होता है, रबर हमने जेन्युइन लगाया, ठीक है। और ये वो जेन्युइन ही लगाना चाहिए हमेशा। तो चलिए क्या करते हैं, जो हमारा टॉप कवर है उसको तो हमने लगा दिया और टाइमिंग भी कर दिया। बस इसको नट जो है नट कसना है। और हम क्या करेंगे, मैग्नेट लगा के मैग्नेट को पकड़ के ये बोल्ट कसेंगे, ठीक है। 12 नंबर के बोल्ट होता है। चलिए इसको भी कस लेते हैं और फाइनली मैग्नेट कवर को लगा देते हैं। और ये दोनों बिल्कुल सही है, इसको हमने चेंज नहीं किया। टाइमिंग चेन भी काफ़ी बढ़िया है, टाइमिंग चेन को भी चेंज नहीं किया, सिर्फ रोलर को हमने चेंज कर दिया। चलिए मैग्नेट कवर लगा देते हैं फाइनली। तो गाइस जैसे कि देख सकते हो, ये है क्लच साइड। और क्लच साइड भी बिल्कुल हमने क्लीन करके रखा है। तो और हमने क्या किया, जब खुल गया तो देखा कि मतलब सब कुछ सही है। बस ये जो है ये मतलब सही है, ठीक है। दाग उतना नहीं आया, मतलब दाग ही नहीं आया उतना। और ये जो है थोड़ा सा दाग आया और ये हम चेंज कर देंगे। जैसे कि देख सकते हो हल्का सा दाग आ गया, पर बैठा नहीं है। अगर चला देते तो चल जाता, ठीक है। पर इसको हम चेंज कर देंगे क्योंकि कस्टमर को थोड़ा सा मतलब और भी ज़्यादा पिकअप मिल जाए। और क्लच प्लेट देख सकते हो कुछ उतना भी ख़राब नहीं है, पर ये क्या हो जाता है, थोड़ा सा हार्ड ही हो जाता है। तो मैंने सोचा क्यों ना क्लच प्लेट भी चेंज कर दे। और ये दोनों हम चेंज कर देंगे, ठीक है। ये दोनों हम चेंज कर देंगे, बाकी सारा कुछ इसमें पुराना ही लगाएंगे। तो चलिए क्लच प्लेट जो है देख सकते हो, जो इसमें 4 क्लच प्लेट होता है फ्रेंड्स। और MRP देख सकते हो 220 रुपये एक MRP है। इसमें एक अलग अलग आता है मतलब, ठीक है। तो चलिए, और ये है हमारा जो सेंटर है, ये क्लच सेंटर है, 220 रुपये MRP है इसका। नहीं, सिर्फ 200 MRP है फ्रेंड्स, ठीक है। सिर्फ 200 रुपये इसका MRP। तो चलिए क्या कर लेते हैं, इसको हम बढ़िया से क्लीन कर लिया, फिट कर लेते हैं इसको, ठीक है। फिट करने के बाद फाइनली हम स्टार्ट करेंगे और इंजन का साउंड सुनाएंगे। चलिए कर लेते हैं हम। तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हो, जो इंजन है पूरी तरीके से रेडी हो चुका है।
और स्टार्ट करने मतलब रेडी करके एक बार दोबारा मैंने स्टार्ट किया। तो स्टार्ट करने के बाद जो इंजन का साउंड था थोड़ा सा टाइमिंग चेन का साउंड था, ठीक है। तो हमने क्या किया था, सिर्फ रोलर ये था चेंज किया था और हमने स्टार्ट किया था, जो कि मतलब साउंड मेरे को कुछ खास नहीं लगा। तो फिर मैंने दोबारा क्या किया, टाइमिंग चेन जो था उसको पूरे किट जो था किट हमने चेंज कर दिया, ठीक है। पूरा टाइमिंग चेन का किट चेंज किया। तो चलिए आप फाइनली इंजन का साउंड जो है वो सुना देता हूँ। देखिए मतलब सुनिए किस तरीके से साउंड आ रहा है अभी, जो कि सुन सकते हो मतलब काफ़ी मतलब हेवी साउंड हो चुका है। तो चलिए थोड़ा सा एक्सीलरेटर देते हैं हम। सुन सकते हो फ्रेंड्स, जो साउंड है इंजन का काफ़ी बढ़िया आ चुका है, जैसे कि मतलब ओरिजिनल जैसा साउंड आ चुका है, काफ़ी बढ़िया साउंड आया, ठीक है। तो फ्रेंड्स और गाड़ी का जो भी मैंने पार्ट्स लगाया काफ़ी जेन्युइन पार्ट्स लगाया, ठीक है इसमें, और खर्चा थोड़ा ज़्यादा ही आ गया फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अगर इंजन का साउंड अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, और इस वीडियो में कुछ सीखने को मिला तो सब्सक्राइब करके तो रख लीजिएगा इस चैनल को, और थोड़ा सा सपोर्ट भी कीजिएगा। तो चलिए अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट इस वीडियो में एक नया टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय फ्रेंड्स।